अरे द गैस है अभी अभी खत्म है ना यार। द गैस है अभी खत्म है ना, और कहाँ करूँ। लड़की मेरी भूखी रह जाएगी बिना दूध गर्म करे। पड़ोस वाली भाभी से पूछूं कर दे गरम तो। भाभी, भाभी, कौन है? हाँ भाभी। भाभी मेरे को जो थोड़ा सा दूध गर्म करवा लो, मेरी गैस खत्म है, मेरी लाली भूखी रोएगी। क्या मुझे। भाभी, आजकल तुम्हें बताओ गैस की बहुत किल्लत चल रही है। अब बताओ मैं कैसे गर्म कर दूं, अगर मेरी भी गैस खत्म रहेगी तो मैं बच्चन को कैसे दूध फूध या खाना वाना बना के खिलाऊंगी। तो थोड़ा सा मैं लाई दूध गर्म कर दूं, आदत है बस खोलने वालों है। अब वो पता ना इसके पापा पता ना कब तक लेके आएंगे गैस। ना लाई तो दूध पड़ जाएगा और भूखी रोएगी। ना भाई मैं ना कर सकूँ दूध दूध गर्म, बहुत परेशानी है, वैसे भी मेरे को चूल्हा वूल्हा चलाना आता है। आप कहीं और देख लो, ठीक है। मैं ना कर पाऊंगी भाई दूध गर्म। मैं सबके काम कर देती हूँ और मेरा दूध कोई भी ना गर्म कर सके। कोई बात नहीं।